गुड इवनिंग एवरीवन, हाउ आर यू डूइंग? सो गुड टू सी यू ऑल. क्या मेरे बच्चों को मैं दिखाई सुनाई दे रही हूँ? Yes, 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 absolutely. So, good evening, everyone. This is Dr. Vani, and on behalf of Vedanta Biotonic, I welcome you all to today's very important session. Kaise ho chunnu? Start of your class. So, good evening, everyone. This is your teacher, your mentor, your Vani ma'am, right here. I hope you're all doing well. And NCERT certificate ke questions leke, we are going to be doing the greenhouse effect and global warming, जिसमें से बहुत questions आते हैं. तो इस छोटे से topic को बढ़िया से तरीके से खत्म किया जाए एक मेंटी मैराथन के साथ. क्या कहते हो? Yes, मैं तो एकदम बढ़िया हूँ. क्या आपने हमारे प्यारे जस्सी की फोटो देखी? And this is what I want you to do, guys. Let's smile. Yes, everyone. कहाँ गया Biotonic? तो ये रहा हमारा Biotonic, और यहां पर मैं चाहती हूँ आप कम्युनिटी पेज पे चले जाइए और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप सबने कर ही लिया होगा, और यहां पर जाकर एक कमेंट तो पक्का आपने मैस्कॉट और हमारे प्यारे जस्सी के लिए. लुक एट दैट स्माइल. यस, कॉन्फिडेंस, स्माइल, एटीट्यूड, सब कुछ. Yes, everybody excited to be a part of the session, and this is Jasmeet Singh Sethi, जिनको मैं यहीं पर भी Biotonic में पहली बार मिली हूँ, जो Government Medical College धूले में जा रहे हैं. So पिछले साल तो भी Biotonic शुरू ही हुआ था. Yes, everybody, और ये रहे हमारे प्यारे mascots. General merit, general category, बता दूँ मैं आपको, general merit, general category, Government Medical College. So many mascots have made us so proud this year. Yes, bacho, crash course dobara se start kar rahe hain. Bacho, 21st se crash course start kar rahe hain. Let's crush it. Mein class 11th shuru kar rahe hain Monday se. So we are going to leave no stone unturned for you, because aapko seat chahiye, and this is one channel jisne sirf ek saal ke andar aap sabko seats dilayi hain. Right? इस चैनल ने प्रूव कर दिया है सिर्फ एक साल में दैट नथिंग इज इम्पॉसिबल एंड इट्स वेरी मच पॉसिबल टू गेट सीट्स. राइट, बहुत लोगों को मैंने सुना है रैंक्स के नाम लेते रहते हैं, जी ये वो. इट्स इन फ्रंट ऑफ यू. यस एवरीवन, इट्स राइट इन फ्रंट ऑफ यू गाइज. तो बच्चों ने, इस चैनल के बच्चों ने सीट लेकर दिखाई है. गाइज, यू गॉट टू वर्क हार्ड नाउ एंड यू गॉट टू मेक श्योर. इस साल तो हमें सिंगल डिजिट रैंक चाहिए. Yes, Devyanshu, you all have to make me proud. This year we are going to get single digit mein ranks from YouTube, from this channel, and we will make sure that each one of you does supremely amazing. Yes, kya kehte ho? So guys, होम पेज पे जाकर आप जो अपकमिंग वीडियोज है ना उनको रोज देख लीजिए. कल कौन सा अपकमिंग वीडियो आ रहा है? हैंडमेड नोट्स के टाइप्स ऑफ अर्निंग. एंड डिस्ट्रैक्टेड तो आप सारी उम्र रहोगे, मतलब डिस्ट्रैक्शन तो another name. We have to stop getting distracted. Avoid distractions and stay focused is what we are going to be doing tomorrow. Kabhi bhi humne distractions ke bare mein itne detail mein baat nahi ki jitni hum kal karne wale hain sharp at 5 o'clock. Aur kal main ek bade different type ke lectures leke aaya hu. Mere class 12th mascots aapke liye specially. Ecology chapter lagbhag khatam ho raha hai. So hum ecology ke case study type ke questions karenge, official questions jo aa rahe. Case study aapko pata hai ek bada important topic hota hai jisme se bahut sare questions aate hain. Is it Akshat? Sabko pata hai na case study se bahut questions aate hain. To ek kal ka timetable bhi aap log sab dekh lijiye, and I don't want you to be missing out even on one single class. To make sure kijiye ki aap koi bhi class miss nahi karenge. चलिए तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, मेंटी को स्टार्ट करते हैं. मेंटी में थ्योरी और एमसीक्यू दोनों होंगे. कुल एक छोटी सी चीज मैं और बता देती हूँ इससे पहले कि हम आगे बढ़े. वन स्मॉल वेरी इंपॉर्टेंट इनपुट फॉर ऑल ऑफ यू. बेटा, आपको कभी भी नोट्स चाहिए, आई होप आप सब पीडीएफ डाउनलोड करके नोट्स भी लेकर आ रहे हैं. तो आपको अगर कभी भी नोट्स चाहिए, आप क्या करिए, आप लेक्चर के नीचे क्लिक कर लीजिए. जैसे आपने लेक्चर ओपन किया, सुना वानी मैम एंड वानी मैम एंड वानी मैम. यस, तो आप लेक्चर के नीचे अगर क्लिक कर लेंगे तो यहां पर चले जाइए शो मोर में. राइट, और शो मोर में जाकर गाइस आपको यहां पर Biotonic की पीडीएफ डेटा शीट मिल जाएगी. मैं इसमें कल एक और ओपनिंग करवा दूंगी जहां पर आपको हैंडमेड नोट्स मिल पाएंगे. करेक्ट, अब मैं थोड़ी देर में वो भी फोटो आपके लिए पोस्ट करने वाली जहां पुंगोलू को वेस्ट कोट मिल गया है, डॉक्टर्स कोट, और यहां पर वीएमएमसी के ऊपर पुंगोलू खेजू का नाम लिखा हुआ है. सो गाइज, यू गॉट टू डू दिस नेक्स्ट ईयर.
Yes, everybody, आपको करना है. You've got to do it next year. Is that clear, everybody? क्या कहते हो बच्चों? All of you are the ones who've got to do it next year. सौरभ कुमार को आपने डरा कर भगा दिया होगा. आप टेंशन मत लीजिए. राइट मेरे बच्चों, आ जाओ, लेट्स डू इट. सो आप जिस भी चीज को ओपन करेंगे यहां पीडीएफ डेटा शीट, वो सारा पीडीएफ ओपन हो जाएगा आपकी नजरों के सामने फॉर यू टू इजिली स्टडी. बट ईच वन ऑफ यू इज वेरी वेरी केपेबल. आप सब केपेबल हो गाइज, आप सब पढ़ोगे. मुझे पता है कि यार ये दीज आर द किड्स. जस्सी की फोटो देखी अभी आपने? सी दैट सेम इनोसेंस बट दैट सेम कॉन्फिडेंस. दैट इज वॉट आई वॉन्ट इन ईच वन ऑफ यू. आई वॉन्ट यू टू बी लाइक वाओ. यस, लाइक दिस, दैट शांत कॉन्फिडेंस कमिंग इन फ्रॉम यू कि हम करेंगे गाइज. एंड दैट विल ओनली हैपन अगर आप तीनों सब्जेक्ट्स में यू बिकम अनबीटेबल. That will happen slowly, steadily. That confidence will come out and slowly, steadily you will become absolutely unbeatable. आप बहुत जल्दी आप उस स्टेज को रीच करोगे जहां आपको लगेगा yes, I can do it. अब एग्जाम आए, I will be able to do it. Right? And this is what you will demand. You'll be like scissors, scalpel. Right? This is what I always tell you that यहां तक जाना है बच्चों. इस एम को छोड़ना नहीं. आई वॉन्ट यू टू बी द टॉप सर्जन ऑफ दिस कंट्री. एंड वो दिन भी दूर नहीं जब हर एक मेडिकल कॉलेज में एक मैस्कॉट होगा, एक बायोटोनियन होगा इन एवरी सिंगल कॉलेज. आप कॉलेज में जाने से पहले ही कहोगे यार इस कॉलेज में मैस्कॉट्स कौन है. एक मैस्कॉट कम्युनिटी बनेगी. दे विल ऑल बी बायोटोनियंस. एंड वी हैव टू डू दिस. यू डोंट हैव टू गिव अप टिल द टाइम यू गेट द रिवॉर्ड्स. रिस्क तो है बट रिवॉर्ड्स तक जाना. एंड गाइस द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज ना अब टाइम टिक कर रहा है. राइट, मे बी दे आर गोइंग टू अनाउंस समथिंग बिग. इसलिए 17th की डेट कैंसिल करके 22nd को किया है. वेरी सून डेट अनाउंसमेंट होने वाली है. जे की लगभग डेट्स आ चुकी है. सो वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू अंडरस्टैंड दैट इट इज अ टिकिंग टाइम बॉम्ब. टाइम नहीं है. मेक श्योर यू टेक हेल्प इन फिजिक्स एंड केमिस्ट्री. जैसे जस्सी को फिजिक्स में, जस्सी को हम लेकर आएंगे. विल गेट हिम ऑन द चैनल एंड ही विल टॉक अबाउट इट. बट आई रिमेंबर बिकॉज आई पर्सनली टॉक टू हिम, आई मेंटोर्ड हिम, दैट आई टॉट हिम स्पेशली इन माई बैचेस. तो आई नो जस्सी ने हमारे साथ क्रैश कोर्स भी ज्वाइन किया था. आई टॉट हिम इन माई बैचेस कि यार फिजिक्स और केमिस्ट्री में प्रॉब्लम आती है और उसी प्रॉब्लम को हमें ओवरकम करना है. अदरवाइज दिस टाइम बॉम्ब विल लाइक बी एक्सप्लोडिंग. और एक चीज मैं बता दूं, जो इनएक्शन होता है ना गाइज, बिकम डिसाइसिव. ट्रस्ट मी, आज आप डिसीजन ले लो कि मुझे ये करना है. मुझे रोज के दो चैप्टर्स फिजिक्स के करने हैं. मुझे केमिस्ट्री में ये सॉल्व करना है. मुझे ऐसे पढ़ना है. बिकम डिसाइसिव बिकॉज द प्राइस ऑफ इनएक्शन इज फार ग्रेटर देन द कॉस्ट ऑफ अ मिस्टेक. मैक्सिमम क्या होगा यार, पढ़ के मिस्टेक कर लोगे ना. But if you don't take action, the cost is going to be really, really high. Are you getting my point? Please इस कोट को एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो और मुझे बताओ what is the inaction? The inaction is कि आप जानते हुए कि physics chemistry weak है, you are not taking action is the inaction. जानते हुए कि last year में physics chemistry में problem हुई थी, जिन्होंने last year दिया था, you are still not taking the action. Do that guys, because the probability of getting a seat will increase if your physics and chemistry is good. Done. इसी के साथ हम चलते हैं आगे और शुरू करते हैं अपना बहुत अमेजिंग लेट्स क्रश इट क्रैश कोर्स. सुबह होगा 11th मंडे से. मैं आपका 11th रिविजन शुरुआत स्टार्ट करवा दूंगी लेट्स क्रश इट में. बट फिजिक्स और केमिस्ट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने ली है? मैंने नहीं ली. I can't teach you physics and chemistry. Monday से I'm going to make sure that मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से 11th का revision start करवा दूं. चलिए तो आगे बढ़ते हैं guys. But before I move ahead, याद रखिएगा that if you want to explore the pro membership, अगर आप 12th में हैं, आप crash course explore करना चाहते हैं, I pro membership explore करना चाहते हैं, do it. प्रो मेंबरशिप अगर आपने एक बार ले ली, यू हैव एक्सेस, अनलिमिटेड एक्सेस. इट्स लाइक नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप. जो देखना है, जो मूवी, जो शो, इट ओपन्स टू यू. सो फुल एक्सेस टू ऑल द लाइव क्लासेस और 24/7 क्लासेस चलती है. आप चूज करिए जो वेबिनार, जो क्लास, जो माइक्रो कोर्स, जो क्रैश कोर्स, जिस टीचर से जितनी बार उस फिजिक्स का लेक्चर लगाइए, नोबडी इज गोइंग टू स्टॉप यू.
right? It will be taught in English and Hindi. You will be even getting a free trial. So, pakka register kijiye for the free trial. It is phenomenal. Bas code yaad rakhiyega. Code agar aapko humse padhna hai, the code happens to be VD Pro. That's the code. So, shuru karte hai. Kal main aapko types of RNA karaungi. Tomorrow I will talk about stop getting distracted. Kal main aapko case study ke questions karwaungi. Instagram or Telegram pe you can follow us and make sure aap channel ko like, share, subscribe zarur kar dijiye. Theek hai? Toppers aapne bankar nikalna hai. Aur agar aapke man mein doubts hai, destroy karo yaar. Jaldi se jaldi karo. Notes banao abhi. 2021 में रैंक चाहिए तो टेस्ट और असाइनमेंट्स रेगुलर दो. कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स ऑल इंडिया लेवल पे देना शुरू करो ताकि ऑल इंडिया लेवल पे रैंक पता चले. योर स्केड्यूल इन योर लैंग्वेज यू शुड स्टडी. ऑल दीज प्रॉब्लम्स आर सॉल्व्ड ऑन द प्रो मेंबरशिप. द वन मंथ वन यू कैन गेट इट फॉर 200 रुपीज डेली ऑफ के साथ मिलेगा आपको. ऑफ आपको मिलेगा अगर आप वीडी प्रो कोड लेंगे. सीधा 20% ऑफ मिलेगा. राइट सो आप अप्लाई कीजिए कोड एंड अप्लाई करके इमीडिएटली आप 12th पे जाइए. नीट चूज कीजिए. प्रो कोड को अप्लाई कीजिए और नियरली 9000 रुपीज बचा सकते हैं. बट अब हम बढ़ते हैं आगे अपने क्लास की तरफ. लीजिए आगे क्लास फुल स्क्रीन एंड नेक्स्ट. चले तो मैं एक बार रिफ्रेश कर लूं. अगर आपने मेंटी ज्वाइन करना है क्या कहते हो अर्पित जी. चलिए चले बच्चों. खुशी अर्पित अनुष्का आप ज्वाइन कर रहे हो या पहले मैं पढ़ा दूं. तो मैं एक बार रिफ्रेश कर लेती हूं. कई बच्चों को कई बार प्रॉब्लम आ जाती है बच्चों. बट गाइस पढ़ो यार अच्छे से पढ़ो. यू हैव टू बिकम द बेस्ट वर्जन ऑफ योर सेल्फ. राइट मैं इसको पढ़ा देती हूं आपको और फिर आपके मेंटी क्वेश्चन सॉल्व करवाते हैं. डन. Yes, बिल्कुल लेट नहीं हो बेटा आप. अभी क्लास शुरू हुई है. अनुष्का ममता रवि ऋतिक अलीज चलिए लेट्स गेट. सो पहले आपको पूरे चैप्टर का मैंने तो इस चैप्टर का साइनॉप्सिस बना दी क्योंकि इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं तो टेंशन लेनी नहीं. जो भी क्वेश्चंस आने के चांस है ना उसका मैंने बड़ा छोटा सा साइनॉप्सिस बना दिया. पूरी जिस्ट आप इतना याद रख लीजिए. ओवर एंड आउट. फेयर इनफ. यस चलो सो लेट्स मूव अहेड. ओजोन लेयर पे आ जाइए. ओजोन लेयर आप सबको पता है प्रोटेक्टिव लेयर है. बचपन से सुनते आ रहे हैं जो प्रोटेक्टिव लेयर उसका नाम है जो ओजोन लेयर. जो प्रोटेक्टिव लेयर उसका नाम है ओजोन लेयर. डिप्लीशन इन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओजोन ओवर अ रिस्ट्रिक्टेड एरिया से ऑस्ट्रेलिया के ऊपर डिप्लीट हो गई इज रेफर्ड टू एज द ओजोन होल. एंटार्क्टिका के ऊपर हो गई. ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस पे तो एमसीक्यूज आते ही हैं. हाउ मेनी ऑफ यू हर्ड ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स. क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स यूज करते हैं डिओडोरेंट्स रेफ्रिजरेटर की गैस एयर कंडीशनर्स की गैस. राइट सो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस आर सब्सटेंसेस व्हिच रिएक्ट विद ओजोन प्रेजेंट इन द स्ट्रेटोस्फीयर एंड डिस्ट्रॉय द ओजोन. कैन यू राइट दिस डाउन. क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स लिख लीजिए. स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन को डिस्ट्रॉय कर देते हैं. एरोसोल्स होते हैं रेफ्रिजरेटर की गैसेस होती है एयर कंडीशनर्स की गैसेस होती है. यस एवरीबडी मेजर एरोसोल ये हमने कल परसों एमसीक्यू किया था. कहां किया था याद करो. मेजर एरोसोल पोल्यूशन इज प्रेजेंट इन द जेट प्लेन एमिशंस. क्या होते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन. क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स प्रोवाइड एक्टिव क्लोरीन इन द प्रेजेंस ऑफ अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस. राइट अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस एक्टिव क्लोरीन डिस्ट्रॉय कर देंगे यू. और आपको क्या ये पता है दैट द ओजोन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर एब्जॉर्बिंग द अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस. अगर अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस रीच द सर्फेस ऑफ द अर्थ दे कैन कॉज स्किन कैंसर. Yes, they can cause skin cancer. Thanks so much, Nishalita. Right? They destroy the ozone. These chlorofluorocarbons, they convert it into oxygen. Besides chlorofluorocarbons, coolant use hote hai air conditioners mein, refrigerators mein, solving wale, you know, cleaning solvents mein, aerosol, propellants. Jaise keh rahe aajkal kya chal raha hai? Aajkal fog chal raha hai. To wo jo waise wale deodorant sprays hote hain, foam insulation mein.
नाइट्रोजन ऑक्साइड जो फर्टिलाइजर से आता है, हाइड्रोकार्बन जो व्हीकुलर ट्रांसमिशन से आते हैं, प्लीज इनको कॉपी कर लो। ये सारे के सारे जो है ये ओजोन को डिप्लीट करते हैं। क्लियर हो गया सारे बच्चों को क्लियर हो गया। हार्मफुल ओजोन जो है वो ट्रोपोस्फेयर में है, बट स्ट्रेटोस्फेयर में इट इज द एरोसोल जेट से जो निकलता है, एयर कंडीशनर से, रेफ्रिजरेटर से, फोम इंसुलेंट से, हाइड्रोकार्बन से, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड से, ये सारे डिस्ट्रॉय करते हैं ओजोन को। थिनिंग ऑफ द ओजोन लेयर इंक्रीजेस द अमाउंट ऑफ यूवीबी रेडिएशंस। यूवीबी और यूवीसी बहुत डेंजरस है, तो अगर ओजोन लेयर थिन हो जाएगी बेटा, बिल्कुल लैग नहीं हो रहा है बेटा, आप अपना गियर, आपको ना मुझे लग रहा है आपका इंटरनेट खत्म होने वाला है, इसलिए आपको लैग हो रहा है। राइट, ये यूवीबी रेडिएशंस जो अर्थ को रीच कर रही है, इनको थिन हो गई है, इसकी वजह से फोटोसिंथेसिस इफेक्ट होता है, न्यूक्लिक एसिड्स का डैमेज होता है, डिक्रीज्ड फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी विल इंक्रीज कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन। फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो ऑक्सीजन रिलीज नहीं होगा, कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी। इज इट क्लियर? कॉर्निया को डिस्ट्रॉय करता है यूवीबी रेडिएशंस की वजह से, स्नो ब्लाइंडनेस होगी, बिकॉज यूवीबी रेडिएशंस विल हिट द स्नो, बहुत ब्राइट होती है, ये आईज पे अटैच होती है। आपको मैंने स्नो ब्लाइंडनेस भी थोड़े दिन पहले कराया था ना, देवी आंशु याद आ रहा है, 2-3 दिन पहले हमने कहीं किया था। आईसाइट कम हो जाएगी, फोटो बर्निंग एंड परमानेंट डैमेज टू द कॉर्निया, जिसकी वजह से कैटरैक्ट हो जाएगा। चलिए एमसीक्यू पे आ जाओ, ज्वाइन करिए सारे बच्चे, आप मेंटी ज्वाइन कीजिए 3448237। चलो एनटीए पेपर में किया था, यस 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 यस। चलो सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए कम ऑन एवरीबडी, चलो बच्चों वी स्टार्ट क्विक, देखते हैं इसके एमसीक्यूज करते हैं, हाउ इज इट, लेट अस सी क्विकली, गॉट टू जॉइन, यस परफेक्ट, बट यू नो समथिंग सुपर इंपॉर्टेंट, मैं इग्नाइट कहने वाली थी, व्हाट इज इग्नाइट, आप लोग कभी गेस नहीं कर सकते, यस आप लोग कभी गेस नहीं कर सकते कि कोई आपको फ्री में जो मैं आपको आपके लिए कुछ प्लान करके लेके आ रहे हैं। मेंटी ओपन नहीं हो रहा जी, क्यों नहीं हो रहा मेंटी, आप क्यों इतने सेंटी काम करते हो यार मेंटी, यस लो अब ओपन हो रहा है, स्पीड अप, ठीक है चलो क्विक, अब ओपन हो रहा है, सब बच्चे जुड़ रहे हैं, चलो क्विक, ज्वाइन, अब ओपन हो गया, थैंक्स मानसी, नाउ इज इट फाइन। उखाड़े मेघना सिंह, नम्रता द्विवेदी ने कह दिया, जय चवान ने कह दिया, शिखा लॉन्ग टाइम, साहिल सुचंद्रा, चलो चले क्वेश्चन नंबर वन करते हैं। द मेजर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस आउट ऑफ द फॉलोइंग कौन से है? ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस कौन है? ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ऑल ऑफ दीज है। बड़ा इजी क्वेश्चन है यार ये तो। देखो वैसे अगर ना कराया होता हो सकता है डाउट होके गड़बड़ हो जाता, पर अब तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि क्वेश्चन गड़बड़ हो जाए, है ना, क्या कहते हो? अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि क्वेश्चन गड़बड़ हो जाए। मेजर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस कौन है? राइट, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, वेल डन। चलिए मेजर पूछा है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओजोन डिप्लीशन इज अकरिंग वाइडली इन, देखो अगेन ये इस टाइप का क्वेश्चन अगर मैं ना कराती तो हो सकता है कि मिस हो जाता, पर अब मैंने करा दिया तो मिस होने का चांस ही पैदा नहीं होता। ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर, ऑल द अबव। चलो अभी कराया है, अभी 2 मिनट पहले, गड़बड़ मत करना,
अभी कराया है। कहां पर मैक्सिमम लॉस हो रहा है? वेरी गुड, इट इज योर स्ट्रेटोस्फियर। क्वेश्चन नंबर 4 of 16, दिस रियली वेल डन। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कैन कॉज डीएनए डैमेज एंड म्यूटेशंस? डीएनए डैमेज हो रहा है। मेंटी कैसे ओपन करते हैं? साहिल इनाम था, आपको menti.com पे जाना है, 3448237 कोड लगाना है। चलो फटाफट आ जाओ। एंड गाइस, ईच वन ऑफ यू बिकम अ पार्ट ऑफ वी बायोटॉनिक। मेक श्योर यू लाइकिंग, मेक श्योर यू शेयरिंग, मेक श्योर यू सब्सक्राइबिंग। बहुत बढ़िया। विच ऑफ द फॉलोइंग कैन कॉज डीएनए डैमेज एंड म्यूटेशंस? एब्जॉर्प्शन ऑफ यूवीबी, यूवीबी और यूवीसी। यूवीसी तो 100% कॉज करेगा, बहुत डेंजरस है। बताया था मैंने अभी गियर, आप बताओ दिव्यांशी, नजीम बेगम, श्रेष्ठा कुंभर, अलीस खान, गौरी, प्रिंसी प्रसाद, अवध्यूता, सहीना। इट इज यूवीबी, इट विल कॉज म्यूटेशन। ये क्या करता है? हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ देता है, और हाइड्रोजन बॉन्ड्स स्टिकी होते हैं। बता देती हूं मैं आपको, लिसन टू मी वेरी केयरफुली। यूवी रेडिएशन कैन ब्रेक द हाइड्रोजन बॉन्ड्स। हाइड्रोजन बॉन्ड्स बहुत स्टिकी होते हैं, एक बार टूट गए तो दोबारा किसी और से जुड़ जाएंगे। ए टी से जुड़ना चाहिए, ए से जुड़ जाएगा और वो कहलाएगा म्यूटेशन। इज इट क्लियर? यस एवरीबडी, डन। वैष्णवी, एक्सलेंट वैष्णवी पोलू, आर लास्ट ईयर स्टूडेंट, ऑल्सो गॉट अ सीट, अमेजिंग। वैष्णवी क्विकली मैसेज ऑल योर डिटेल्स टू मी ऑन टेलीग्राम राइट नाउ। ऑसम बेटा, कोड है हमारा 3448237। चलिए अगले सवाल पे। इस ईयर तो बायोटोनियंस आर गोइंग टू बी ऑन फायर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 5 of 16। चलो, आज वानी मैम ने डिनर नहीं किया, आपको पता है, बैक टू बैक क्लास थी। इंक्रीजिंग स्किन कैंसर एंड हाई म्यूटेशन रेट्स आर अ रिजल्ट ऑफ। 1 बजे लंच किया था, उसके बाद खाना खाने कोई नहीं मिला है। ओपी, नाइस मानसी। चलो फटाफट मेरे बच्चों, ऑल फॉर यू, ताकि आप अच्छे से मेहनत करो और कुछ बढ़िया सा करके दिखाओ। Speed up, you're the best there can be. It leads to ozone depletion. Ozone जो है वो deplete हो गया। कितने बच्चे मेरे जैसे जिन्होंने खाना नहीं खाया है? Yes, don't worry, we are in it together. भूख के आगे सीट है। Yes, everybody, क्या कहते हो? Yes, है ना, भूख के आगे है सीट है, डर के आगे नहीं, भूख के आगे ही। Yes, चलो कुछ नहीं होता, नेवर माइंड, खा लिया, नेवर माइंड। लिंकेज का पीडीएफ मैं अपलोड करवा दूंगी बेटा, लिंकेज का और टाइप्स ऑफ आरएनए का एक साथ पीडीएफ अपलोड करवा देंगे, ठीक है? चलो ग्रीन हाउस इफेक्ट पे बढ़ते हैं गाइस। सो एटमॉस्फेरिक ग्रीन हाउस गैसेस फॉर्म अ ब्लैंकेट लाइक कवरिंग अराउंड द अर्थ, ताकि अर्थ जो है वो वार्म रह सके। बट अगर ये गैसेस बढ़ जाएंगे, वार्म जरूरी है बट एक्सेसिव वार्म नहीं जरूरी, राइट? इट कंट्रोल्स द एस्केप ऑफ हीट, ताकि अदरवाइज जो अर्थ है वो कोल्ड हो जाएगा, एक्सेसिवली कोल्ड होने की वजह से अर्थ पर लाइफ नहीं हो पाएगी। सो इट कंट्रोल्स द एस्केप ऑफ हीट, हीट बाहर नहीं जानी चाहिए और अर्थ की सरफेस के विद इन रहनी चाहिए। इट कीप्स इट वार्म एंड हॉस, मतलब वार्म अर्थ होगा तभी तो ऑर्गेनिज्म विल बी एबल टू सर्वाइव। इसको ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। Greenhouse radiate a part of solar energy back to the earth. This phenomenon is called as greenhouse flux. जैसे ये earth है, तो यहाँ पर gases हैं। ये gases हैं आपकी, mainly carbon dioxide होती है। ये sun की rays आई, ये इसको trap करके वापस करती है, trap करके वापस, so that the earth remains warm. Understood? Because of the greenhouse flux, the mean annual temperature of Earth is 15 degrees Celsius across the Earth. Obviously, कहीं जगह 40 degree है और कहीं जगह -40 degree है, तो mean कितना हो गया बेटा? Mean हो गया हमारा 15 degree Celsius. आ गया समझ में शिफा बच्चे को? आ गया?
राइट, खुशी को आ गया, प्रियाशी को आ गया, अपूर्वा कुंभर को समझ में आ गया, वानी प्रिया, सीएजल, जन्वी, द वेरियस ग्रीन हाउस गैसेस जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है कार्बन डाइऑक्साइड वार्मिंग इफेक्ट 60%, मीथेन जो 20% वार्म करता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स और सीएफसीज जो 14% अर्थ को वार्म करते हैं, थोड़े बहुत तो चाहिए, एंड ऑब्वियसली नाइट्रोजन ऑक्साइड N2O जो 6% अर्थ को वार्म करता है. एमसीक्यूज के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इनकी परसेंटेजेस, कौन कितना कितना परसेंट वार्म करता है. अदर गैसेस जो माइनर सिग्निफिकेंस है वाटर वेपर और ओजोन. पर जैसे जैसे हमने देखो अब इतनी ठंड है ना, इतनी ठंड है घर के आसपास ना, शाम को मैं बाहर जाती हूँ वॉक करने चले जाऊं तो सब लोगों ने आग जलाई होती है. डू यू सी दैट सहीना, गियर, नेहा, राइट, सीमा, तो व्हाट डज इट, लोगों की ट्रैफिक, गाड़ी चलती है, कहीं पे थर्मल पावर प्लांट है, तो ये क्या करते हैं, ये ग्रीन हाउस गैसेस को इंक्रीज कर देते हैं. राइट, जहां पर आप फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करते हो वो ग्रीन हाउस गैसेस को इंक्रीज कर देते हैं. तो कल मैं जा रही थी, इतनी सी आग जलाई हुई और दो बेचारे बुढ़े से लोग बैठे हुए, तो मन में ये भी आता है इतनी सी आग से क्या होगा. अगर आप बाहर जाओगे तो जितने ATM के यू नो पीपल सिटिंग आउटसाइड ATMs, जो आपके कोई गार्ड्स हैं सोसाइटी में ATMs के, तो वो रात को आग जलानी पड़ती है. इज इट क्लियर, आग हम घर पे भी आग जलाते हैं, हम बाहर पे भी यू नो वी ऑल्सो आग जलाते हैं. तो बेटा ये ग्रीन हाउस ये ग्लोबल टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहा है, बिकॉज ये एमिशंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, एमिशंस ऑफ मीथेन को बढ़ा रहा. राइट, सो साइंटिस्ट बिलीव करते हैं, एल नीनो इफेक्ट पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, ध्यान से सुनिए. साइंटिस्ट बिलीव दैट द राइज इन टेम्परेचर इज लीडिंग टू सीरियस चेंजेस इन एनवायरनमेंट, और जितने और क्लाइमेटिक चेंजेस हैं, सडनली आप देखते हो कई बार यू नो बहुत एक्सट्रीम वार्म वेदर होना, सडनली सर्दी आ जाना, दैट्स कॉल्ड द एल नीनो इफेक्ट, दस लीडिंग टू इंक्रीज मेल्टिंग ऑफ पोलर आइस. टेम्परेचर बढ़ेगा अगर अर्थ का, तो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से पोलर आइस कैप्स जो पोल्स पे हैं वो मेल्ट होंगे. अगर पोलर आइस कैप मेल्ट होंगे तो सी लेवल तो इंक्रीज होगा ही होगा, विच कैन सबमर्ज मेनी कोस्टल एरियाज. सो सम स्ट्रैटेजीज शुड बी फॉलोड टू डील विद ग्लोबल वार्मिंग. सबसे पहले वेजिटेशन को इंक्रीज कीजिए ताकि जो प्लांट्स है वो कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल कर ले फॉर फोटोसिंथेटिक यूटिलाइजेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. क्लोरोफ्लोरोकार्बन को रिप्लेस कीजिए किसी ऐसी गैस से जिसका लेस इफेक्ट हो. नाइट्रोजन फर्टिलाइजर्स को कम कीजिए ताकि N2O कम हो सके, नाइट्रस ऑक्साइड के एमिशंस कम हो. फॉसिल फ्यूल्स को कम से कम यूज कीजिए, विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, टाइडल एनर्जी, इन सब चीजों को यूज कीजिए. अच्छा, कितने बच्चे हैं जिनके घर सोलर पैनल्स लगे? कई बार मैं अपने घर के सामने देखती हूँ तो बहुत लोगों ने बहुत सारे आजकल सोलर पैनल्स लगाए हैं, पूरी छत पे सोलर पैनल लगाए. सो विंड एनर्जी, कोई नासिक के आसपास का बच्चा है? राइट, अगर नासिक के आसपास आप बॉम्बे से नासिक अगर जाएंगे बाय रोड तो आपने देखे होंगे वहां बहुत विंड मिल्स हैं. राइट एवरीबडी, टू पैनल्स, वाओ वाओ, मेरे बच्चे तो बड़े इंटेलिजेंट है, एक्सेलेंट. तो वहां पे पाथड़ी फाटा वाला जो एरिया ना, वहां पे विंड मिल्स लगी हुई है. सो विंड मिल, सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, अगर कोई कोस्ट में है तो टाइडल एनर्जी, कोई मेरा बच्चा कोचीन से, कोचीन में बहुत टाइडल एनर्जी का काम हो रहा है. सो दिस ऑल्टरनेट रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी इंस्टेड ऑफ फॉसिल फ्यूल्स शुड बी यूज्ड. आपके बोर्ड एग्जाम की तैयारी भी हो गई, अब कर लेते हैं कुछ एमसीक्यूज. चलो आ जाओ सारे बच्चे. इफ देयर इज नो ग्रीन हाउस इफेक्ट देन द एवरेज टेम्परेचर ऑफ, अगर ग्रीन हाउस होता ही ना तो अर्थ का टेम्परेचर कितना होता है, चलो बताओ. 15 -18 -6 या 10? अरे वाह प्राची, बताओ. ग्रीन हाउस होता ही नहीं, आपने मार्शियन मूवी देखी, रात को इतनी ठंड हो जाती है जैसे ही सन ऑपोजिट डायरेक्शन में जाता है, कितना टेम्परेचर होता बताओ. चलिए, एक्सलेंट है, 15 तो बेटा अभी है. इफ देयर इज नो ग्रीन हाउस पूछा है, सो इट इज -15 degrees Celsius -18 degrees Celsius. क्वेश्चन नंबर 7. चलो, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट फॉर इंफ्रारेड रेडिएशंस. इंफ्रारेड, दे आर लॉन्ग वेवलेंथ रेडिएशंस, दे आर शॉर्ट वेव रेडिएशंस, दे आर विजिबल रेडिएशंस, नन ऑफ दीज. चलो,
अरे वाओ, एक्सलेंट है। दे आर लॉन्ग वेव लेंथ रेडिएशन, इसीलिए तो ट्रैप हो जाते हैं। दैट इज द रीजन व्हाई दे गेट ट्रैप्ड। ऑसम ब्लॉसम। वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन द स्क्रीन प्लीज। क्वेश्चन नंबर 8। चलो, a given pie diagram represents a relative contribution of various greenhouse gases to the total global warming. PQRS, NCERT, 66, 14, 20 में आपको क्लास में बताया। चलो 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 चलो। Long time Shikha Maria, long time to you as well. Sumanna, Mahesh, Khushi, Priya, Manasi, Shilpa, Arpit. यार ये क्वेश्चन तो गलत ना करो प्लीज। Yes, P6N2O, then chlorofluorocarbons, S is equal to methane. यहां पर आपने गलती कर दी बेटा, Q और R में, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर 9, एक और सवाल, थोड़ी और थ्योरी करेंगे फिर हम। High concentration of greenhouse gases has resulted in maximum rise of atmospheric temperature. कहां पर rise हुआ है temperature? Temperate region में, जैसे कि पंजाब हरियाणा का temperature है, पोलर रीजन में, आर्कटिक एंटार्कटिक में, मिडिल लैटिट्यूड बीच में, इक्वेटर के आसपास, ट्रॉपिकल रीजन, अमेज़न रेन फॉरेस्ट टाइप का रीजन, कहां हुआ है मैक्सिमम चेंज टेम्परेचर का, कहां मेल्टिंग शुरू हुई है जिसकी वजह से द वॉटर लेवल्स विल राइज लीडिंग टू सबमर्शन ऑफ कोस्टल एरिया। देखो जहां पर ट्रिकी क्वेश्चन भी आ गया आप लोग कर पा रहे हो। That's like my students. Well done. Question number 10. Chaliye. Oh, here is question number 10. Sorry about that. Which of the following is correct regarding El Nino? Arpit, ab class pe dhyan de do. Jai Jai Kar bahut ho gayi. Princey, Sahina. याचना महालिंगे, लासे क्या होते हैं, लासे क्या है, क्लास में ध्यान दे दो यार बच्चों। वेरी गुड। टेम्परेचर राइज लीड्स टू ऑड क्लाइमेटिक चेंजेस। वेल डन। अगला सवाल, question number 11 of 16. Well done guys, you guys are doing well. Which of the following are the correct approaches to reduce global warming? Fossil fuel ko use kar lo, global warming kam ho jayegi. Increase efficiency of energy use, afforestation aur ped paude lagaiye. Increase in growth of human population, do duni char, char duni aath. Yes, Seema ji bhej denge aapko bhi. You can't buy the hoodie of Vedantu beta, it is exclusively for master teachers. Aap padh lo fir main aapko master teacher bana dungi, hai na, batao. Well done. So obviously aapko reduce karna hai global warming, to aapko fossil fuels ko burn kam karna hai, aapko wind solar tidal energy use karni hai, aapko afforestation karna hai, aapko fertilizers nahi use karne hai, right? Well done. Ab hum thoda sa padhte hain protocols. Kitni baar Kyoto, Beijing, Helsinki, Montreal sun sun ke fir bhi galtiyan karte hain aur fir iske MCQs karte hain. Yes, मजा आ रहा है। छोटे छोटे टॉपिक हमने कितनी इजीली बना दिए हैं, स्मॉल टॉपिक्स, और अभी कभी भी गलती नहीं करोगे। सो पहले आ जाओ मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल इज इन कनाडा, 16 सितंबर 1987 को पास किया गया था। एक लैंडमार्क इंटरनेशनल एग्रीमेंट था कि यार स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन को कंट्रोल कर लो वरना तबाही मच जाएगी। यस एवरीबॉडी, क्या कहते हो बेटा, स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन को कंट्रोल करो। Got the point, भावना जी, नेहा जी, अलीस जी, अजय जी, क्या कहते हो? Yes, so limit the production and use of ozone depleting substance. जो भी substance ozone को deplete करता है, like chlorofluorocarbon, like fossil fuels, उसको limit कर दो।
राइट और डेवलपिंग कंट्रीज को मदद करो ताकि वो ऑल्टरनेट ढूंढ पाए क्लोरोफ्लोरोकार्बन के, वो फुसफुस वाले परफ्यूम ना यूज कीजिए, एयर कंडीशनर्स में क्लोरोफ्लोरोकार्बन ना डलवाइए, रेफ्रिजरेटर्स में क्लोरोफ्लोरोकार्बन ना डलवाइए। हेलसिंकी प्रोटोकॉल जो था आपका डिक्लेरेशन वो मई 1989 में हुआ, इसको 82 नेशंस ने मान लिया राइट हेलसिंकी में 1989 में। क्योटो प्रोटोकॉल बड़ा इंपॉर्टेंट है, 1997 में हुआ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हेल्ड इन क्योटो व्हिच इज इन जापान, ताकि सारी कंट्रीज डेवलप करें, ओवरऑल डेवलपमेंट करें और ग्रीन हाउस एमिशंस को 5% से कम तक ले आए बिटवीन 1989 में साइन, 1997 में साइन हुआ, बिटवीन 2008 एंड 2012। मतलब ये ग्रीन हाउस गैसेस को कम करने के लिए था राइट, ऑल्टरनेट फ्यूल्स ढूंढिए, ग्रीन हाउस गैसेस को कम कीजिए। 1999 में सब लोग गए बीजिंग और बीजिंग प्रोटोकॉल किया जिसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन और अदर ओजोन गैसेस को और ज्यादा कम करने की बात की गई। इसमें दो प्रोटोकॉल है जो बड़े इंपॉर्टेंट है जिसमें से मैक्सिमम एमसीक्यूज आते हैं, एक है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और एक है क्योटो प्रोटोकॉल। दो प्रोटोकॉल्स पे बहुत आते हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और क्योटो प्रोटोकॉल। चलो इसके चार क्वेश्चंस करते हैं, ऑटोमेटिकली हमें सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस चीज के साथ एसोसिएटेड है बता दो, राइट बताओ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आसान क्वेश्चन तो मत पूछो, पिटाई खाने वाला। यार क्या सवाल पूछते हो मैम, व्हाट इज ओडीज, तब से चिल्ला चिल्ला कर एक बात कर रहे, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस आ गया समझ में कुछ, पेन भी कहता कि बस ये क्या सवाल पूछ रहे बायोटोनियंस, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस के लिए है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। चलिए अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर 13 ऑन योर स्क्रीन्स। चलो, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूशंस आर क्रिएटेड बाय, जो बायोडिग्रेडेबल नहीं है नेचर क्रिएट करता है खुद ही, वाह, एक्सेसिव यूज ऑफ रिसोर्सेज ह्यूमंस नेचुरल डिजास्टर। चलो आई नो वानी प्रिया, नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन बनाएगा बेटा, कितना आसान क्वेश्चन है। गाइज मेक श्योर आप सब चैनल के साथ जुड़ रहे हैं, आप सब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर रहे हैं। नॉन बायोडिग्रेडेबल पोल्यूटेंट्स कौन क्रिएट करता है, ह्यूमंस ऑब्वियसली, एक ही बड़ा भोला भाला इंसान जो बिल्कुल भी भोला भाला नहीं है। क्वेश्चन नंबर 14 पे आ चुके हैं हम, क्या है ये क्वेश्चन, वर्ल्ड समिट ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट 2002 में कहा हुआ था, स्वीडन, अर्जेंटीना, ब्राजील, साउथ अफ्रीका। इससे आसान क्वेश्चन नहीं आ सकता, कुछ तो आउट ऑफ सिलेबस पूछना चाहिए ना आप लोगों से भी, कुछ तो आप लोग भी घर जाके अपने आप पढ़ाई करो। वर्ल्ड समिट ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट, एक्सलेंट है, साउथ अफ्रीका, जोहान्सबर्ग। क्वेश्चन नंबर 15, ओके नेहा, ग्लोबल एग्रीमेंट एंड स्पेसिफिक कंट्रोल स्ट्रेटजीज टू रिड्यूस द रिलीज ऑफ ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस, वियना में, रियो डी जेनेरियो में, मॉन्ट्रियल में, प्रोटो या क्योटो में, ODS आ गया फिर से आपके सामने। और कल सुबह 10 AM की क्लास टाइप्स ऑफ आरएनए में किसी ने मिस नहीं करनी है, मॉन्ट्रियल, सो सिंपल। क्वेश्चन नंबर 16, क्योटो प्रोटोकॉल वॉज इंडोर्स्ड एट COP3, COP4, COP5, COP6, बताओ
कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता है सीओपी, सीओपी 4 हुआ था ब्यूनोस एयर्स में, सीओपी 3 कहां हुआ था यूएनएफसीसीसी, कहां मिला था सीओपी 3 में, सीओपी 3 वॉज कोयोटो प्रोटोकॉल. इज इट क्लियर एवरीबडी? सीओपी 3 राइट, सीओपी 26 ग्लासगो में हो रहा है. तो ऐसे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हर साल मिलते हैं, जो कोयोटो में मिले थे तो वो थर्ड टाइम था. एंड दैट ब्रिंग्स अस टू द लीडर बोर्ड. सुचेर वेल डन. मेघना माया पहुंचने वाली होगी आप तक. जयश्री, तमन्ना, सुमन्ना, अनिसुर, बॉस, क्रिश, करण, प्रणव एंड सुचेर. सुचेर वाह, वेल डन, राइट ऑन टॉप, वेल डन. आप भी अपना एड्रेस भेज दीजिए, कल 5-6 टी-शर्ट्स और निकाल देते हैं. यस एवरीबडी, कांग्रेचुलेशंस. कल सुबह मैं मिलने वाली हूं आपको शार्प एट 10 AM फॉर हैंडमेड नोट्स ऑफ द डिफरेंट टाइप्स ऑफ आरएनए. यस, टेक केयर, बाय गाइस, सी यू टुमारो मॉर्निंग शार्प एट 10 AM. Don't miss the class. Yes, take care. Bye. And don't forget to become a part of WeBioTonic. Make sure you're liking, sharing, and subscribing. Bye. Bye.